मरी और इसके गिरदोनवा में रेस्क्यू ऑपरेशन कहां तक पहुंचा, इस वक्त क्या सूरत हाल है, बात कर लेते हैं। हेड ऑफ इमरजेंसी ऑपरेशन डॉक्टर अब्दुर्रहमान हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इस वक्त क्या सूरत हाल है, रेस्क्यू ऑपरेशन कहां तक पहुंचा, कुछ इस हवाले से बताइएगा। कल जो है सारा दिन और फिर रात को भी जो है वो इवैक्यूएशन ऑपरेशन चलता रहा है। उसमें जो रोड क्लियरेंस थी वो भी की गई। कुछ रोड जो थी वो पार्शली ब्लॉक थी, उनको जो है वो क्लियर कर दिया गया है। अब सूरत हाल ये है कि जो ये जो इलाका है जीका गली से कुल्डना की रोड जो पहले पार्शली ब्लॉक थी वो क्लियर कर दी गई है। सिमिलरली कुल्डना से ऑनवर्ड आगे बाड़ियों तक भी जो है वो रोड क्लियर कर दी गई है। वो सिचुएशन काफी हद तक जो है वो कंट्रोल में है और रोड्स जो हैं वो ऑलमोस्ट जो हैं वो ओपन कर दी गई हैं। जो एरिया जहां से जो कि पिछले 2 दिन में ब्लॉक था वो अब जो है वो ऑलमोस्ट क्लियर हो चुका है। जी अच्छा अब्दुर्रहमान, ये भी बताइएगा सयाहों को किस तरह फैसिलिटेट किया जाता है, क्या तादाद बताई जा सकती है कि अब मरी में कितने सयाह मौजूद हैं? एक्चुअली जो गाड़ियां स्टक हुई हुई थी वो ऑलमोस्ट जो है वो निकल चुकी है उस एरिया से। और कल भी शाम को यही ऑपरेशन चल रहा था कि जो लोग उन पर जा रहे हैं उनके लिए भी गाड़ियां अरेंज की गई, शटल सर्विसेज अरेंज की गई कि वो जल्द अज जल्द अपनी मंजिल तक पहुंच जाएं। अभी काफी हद तक लोग जो हैं वो मरी से जो है वो निकल चुके हैं। चीदा फैमिलीज यहाँ पर मौजूद हैं, उनके लिए भी जाने की अरेंजमेंट जो है वो की जा रही है। अब्दुर्रहमान साहब ये भी बताएगा मुकम्मल तौर पर सूरत हाल को नॉर्मल होने में कितना वक्त लग सकता है? वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब की जानिब से कहा गया था कि मरी के रास्ते आज रात 9 बजे तक के लिए बंद किए गए। देखिए चूंकि स्नोफॉल भी अगले दिनों में उसकी फोरकास्ट है और इस हवाले से जो है वो यही डायरेक्शन थी कि जो गवर्नमेंट की कि जो है वो फैमिलीज जो है वो जो स्टक हुई हुई हैं वो इमीडिएटली जो है ना अपनी मंजिल की तरफ जो है वो रवाना कर दी जाए। तो तमाम स्टेक होल्डर्स जो हैं वो इस सिलसिले में जो तमाम डिपार्टमेंट्स थे वो उन्होंने अपनी मशीनरी लगा के अपनी ह्यूमन रिसोर्स लगा के जो है दी है। तो अभी इस वक्त जो है वो सूरत हाल जो है काफी हद तक जो है वो कंट्रोल में है। इसमें कोई भी फैमिली जो है वो ऐसे नहीं है कि वो स्टक हुई हुई हो। हाउएवर कि कुछ गाड़ियां हैं जो कि लोग जो छोड़ के चले गए थे वो साइड पे खड़ी हैं। अच्छा अब्दुर्रहमान साहब, आप गाड़ियों के हवाले से बात कर रहे हैं तो इसी हवाले से डॉक्टर शहबाज गिल का ट्वीट भी सामने आया था। उन्होंने बताया कि 600 से 700 गाड़ियों को क्लियर किया गया है, मरी से निकाला गया है, क्या ऐसे ही? जी मैं वही कह रहा था कि गाड़ियां जो हैं कुछ फैमिलीज थी वो ऐसे ही छोड़ के चली गई थी, उनको साइड पे कर दिया गया और अब उनका इंतजार किया जा रहा है कि वो आए और आके अपनी गाड़ियां जो है वो ले जाएं। हाउएवर जो जिनके गाड़ियों के साथ उनकी फैमिली या ड्राइवर्स वगैरह मौजूद थे उन सबको वहां से रवाना कर दिया गया। जी ठीक है। डॉक्टर अब्दुर्रहमान साहब हमसे गुफ्तगू कर रहे थे, हेड इमरजेंसी ऑपरेशंस मरी में बता रहे हैं कि सूरत हाल अब काफ़ी हद तक नॉर्मलाइज हो चुकी है। उन्होंने कहा कि काफ़ी शाहराहों को खोल दिया गया है, जबकि एक आध शाहरा जो बंद है उसे भी जल्द अज जल्द खोल दिया जाएगा। इसके अलावा उन्होंने कहा कि लोगों को भी रेस्क्यू किया जा चुका है और अब सूरत हाल जो है वो नॉर्मलाइज होती दिखाई दे रही है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।